फैक्ट नंबर 1, आपको जानकर हैरानी होगी कि बिल्लियां लगभग 1000 तरह की आवाजें निकाल सकती हैं, जबकि कुत्ते सिर्फ 10 प्रकार की आवाजें ही निकाल सकते हैं। फैक्ट नंबर 2, अगर बिच्छू पर शराब गिरा दी जाए तो वो मचलने लगता है और डंक मार मार कर खुद को ही मार देता है। फैक्ट नंबर 3, आप जानते होंगे कि गोरिल्ला की कुछ हरकतें इंसानों वाली होती हैं, पर क्या आप जानते हैं कि गोरिल्ला को इंसानों की तरह सर्दी खांसी की बीमारी हो सकती है।